तो दोस्तों आज एक नया वीडियो लेके आया हूँ आपके सामने। तो मुझे आज ट्रैक्टर चलाने की ड्यूटी दी गई है। पहले कभी चलाया नहीं लाइफ में, पर हेलो फ्रेंड्स, आज मौका मिला है ट्रैक्टर चलाने का। आता नहीं है, पर धीरे धीरे सीख जाऊँगा, चलाऊँगा ऐसे ही। इसके थोड़े से गियर और क्लच ब्रेक बहुत हार्ड हैं। गाड़ी आगे आगे चल रही है। टाइम होता जा रहा है, वैसे वैसे थोड़ा सा हाथ साफ हो गया है। एनसीआर में ट्रैक्टर चलाने का अलग ही मजा है और ब्लॉगिंग करने का। 1 किलोमीटर आने में 20 मिनट का टाइम लग गया। बस ट्रैक्टर में भी पावर स्टीयरिंग होता तो इतनी दिक्कत ना होती। बड़ी मुश्किल से स्टीयरिंग होती है।